लाइट चली गई थी, मैंने दूसरा चलाया। हाँ सही है, ठीक है। Assalamualaikum ma'am. Waalaikum assalam. Who is this iPad? Miss Arida, Rida Noor. Rida beta, change your name. Yes. Change your name beta. Ma'am, I don't know how to do it. Okay, next time when you enter in the class, enter with your proper name. Otherwise, I will not mark your attendance, okay? Yeah. Okay. And where were you? Ma'am. Two to three weeks, ma'am, my iPad was gone for repairing because it was broken. So you, due to this reason, you did not take the classes? Yes, but I was doing my work, my homework or everything. Okay, let's start. Ji khala, have you received the second question last night? Hola, can you hear me? Hola, is Hola. Muted. Okay. Yes, Hola. Yes, ma'am. Got the last question, second question last night. I sent you. Yes, ma'am. I got. Ma'am, I have to dobara send bhi kar diya sara kaam. When you sent me the work, I did not get it. Maine send kar diya tha. Main dekhti hu dobara. Check it again. Okay, in the class, Aisha's name is present, and Rida is present. Hola. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Saman. Present. Now, who is absent? Hijab. Where is it, ma'am? Who is absent, Hijab? English language. Ma'am, I have checked. वहाँ पे sent आ रहे हैं. Okay. I will check it. After taking this class, I will check. And if there is no work, then I will tell you. Okay. Okay. What we did yesterday, girls? What we did yesterday? Two questions about cells and tissues. Plants. Cells and tissues, and what are the major parts of a plant? Yes, who will tell me? Leaves, flowers, buds. Who will tell me the difference in a cell and a tissue? Ma'am, please can I tell? Who is this HF? Who is this name? Who is with this name, Arida, HF? She's Rida. She's Rida. Hey, Hijab. She's Rida, ma'am. Yes, iPad is Rida and Hijab is in the class. Yes. Ji, who will tell the difference between a cell and a tissue? Saman, can you tell? Yes, ma'am. मैम सिर्फ एक ही ज्ञान होता है, और अगर सेल ज्यादा इकट्ठे हो जाए तो टिश्यू बनता है। सेल इज अ सिंगल यूनिट एंड इट इज अ बेसिकली अ बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ अ लिविंग ऑर्गेनिज्म। दिस डेफिनेशन यू लर्नड मेनी टाइम्स इन योर जूनियर क्लासेस। यस स्टूडेंट्स। यस। हेलो। वेयर इज हेलो? मैम माय Ma'am, she is not Hola here. Left. Hola, I think left due to internet problem. Okay, and what is a tissue, Kiran? After the cell, please tell me the definition of tissue. This tissue. Yes. Ma'am, can I tell? Agar Kiran ko na. Just wait. Let her answer. Okay. Miss tissue, miss
Miss tissues cover the surface of the root, stem and leaves. It is a thin layer, transparent skin that protects the plant from damage or infection. Stem can I tell? Kiran, you are not giving the right answer. Stem can I tell? Miss Aisha Saleem, better you tell a definition of a tissue. Hurry up. Miss, cells that do the same job together are called tissues. Very good. Cells that do the same job and are living in a group are known as tissue. Kiran, beta, where are you? Yes, miss. आपको क्यों इस इधर ही हो? But your answer is wrong. आपने का lecture properly नहीं दिया ही थे. Okay, Hijab, name different types of tissues. Okay, then you have to revise your lesson. Hijab, name different types of tissues. Ma'am, can I name? Unke naam? Yes, yes, Hijab. I am asking to you. Name protective tissue, xylem tissue, and xylem. Xylem, it's xylem. Xylem. It's not xylem. Please check your pronunciation. It's xylem. Okay, ma'am. Xylem. Paula, what is the function of a xylem tissue? Ma'am, xylem tissue carries minerals and water from the roots to the plant leaves. And Saman, what? Yes, ma'am. What does the phloem tissues? Ma'am, what are? Phloem tissues. Okay. Phloem tissues which carries food from the leaves to other parts of the plants. Hum yani ki food le jata hai. Okay, students, today we will do the question number 3. Can you see the screen, all of you? No. Yes. Oh, yes, ma'am. Yes. Okay, question number 3 is written here. Question number 3 is written. Screen. Yes, miss. Just wait, girls. Ali? Just wait, screen jo hai na wo. Jab aise ho to niche jaate hain. Okay. Theek hai. Main iske actually side pe kar rahi thi na. Oho, phir chali jati hai kya chiz? Click ho jati hai. To kaise dobara ke rakho na, chhod ke nahi dobara. Okay. Gee, the question is, what is an organ? Write the functions of some important plant organs. Now we have done cell, then tissue, and then we are on the next step, that is an organ. Ab organ kya hota hai? Organ is basically a group of tissues. When two or more than two tissues group together and work, they make an organ. Ab organ एक ऐसा पार्ट है बॉडी का, वेदर इट्स अ प्लांट और इट्स अ एनिमल बॉडी, एक ऐसा पार्ट है प्लांट का जिसमें मुख्तलिफ टिश्यूज मिलकर काम करते हैं. ठीक है मैम, सो मेनी ऑर्गन्स मेक ऑर्गेनिज्म. यस, और जब ऑर्गन्स इकट्ठे हो जाएं देन दे मेक द ऑर्गेनिज्म. इट्स अ सिंपल फॉर्मूला कि सेल्स कलेक्ट होकर टिश्यूज बनाएंगे, टिश्यूज इकट्ठे ग्रुप बनाकर ऑर्गन बना देंगे, ऑर्गन इकट्ठे ग्रुप बनाएंगे तो वो क्या बना देंगे, ऑर्गेनिज्म, पूरा एक बॉडी बन जाएगी. ठीक हो गया? Yes. Okay. Who will read these lines? Can I? रिदा से कहते हैं, आज रिदा हमारी क्लास में फर्स्ट टाइम आई है ना, शी इज अ गेस्ट टुडे. फोला इज लुकिंग वेरी डिफरेंट विदाउट स्कार्फ. जी रिदा, रीड दीज लाइन्स. इफ यू कांट सी द प्रॉपर वर्डिंग यू कैन रीड फ्रॉम द बुक. डिफरेंट टिश्यूज कंबाइन टू मेक एन ऑर्गन. दीज ऑर्गन्स टुगेदर मेक अ प्लांट व्हिच इज एन ऑर्गेनिज्म. एन ऑर्गेनिज्म इज समथिंग दैट इज एबल टू सर्वाइव ऑन इट्स ओन. अ लीफ इज अ प्लांट.
organ whose job is to make food by photosynthesis. A leaf is made from these tissues. Okay, यहाँ पर इस पैराग्राफ में उन्होंने आपको बता दिया कि जब ऑर्गेनिज्म एक देखिए ऑर्गेनिज्म की डेफिनेशन आप यहाँ से ले सकते हो. इट कुड बी गिवन एज अ शॉर्ट क्वेश्चन कि व्हाट इज एन ऑर्गेनिज्म. फ्रॉम वेयर यू कैन मार्क द डेफिनेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म. And these organs together make a plant, which is an organism, or an organism is something that is able to survive on its own. Just organism ka agar main puchu to, just if I ask about organism, then different tissues combine to different organs together. No. If organs I ask, are combined to make organs. If I just ask about organism, to ye dekhi main mark kar rahi hu. Ma'am, if you ask about organism, If I simply ask about organism, then an organism is something that is able to survive on its own. एक ऐसी चीज जो के खुद से survive कर सकती है, that is known as organism. ठीक हो क्या? Okay. और plant के different organs कौन-कौन से होंगे? Leaf is an organ, stem is an organ, root is a separate organ. ठीक है ना? अब ये सब चीजें जब combine हो गई हैं, तो ये पूरा एक organism बन गया plant का. Clear? ठीक हो गया. अब अ लीफ इज मेड अप फ्रॉम दीज टिश्यूज. अब वो कह रहे हैं कि लीफ जो है एक ऑर्गन है पूरा और इट्स अ ग्रुप ऑफ डिफरेंट टिश्यूज. तो इसमें कौन कौन से टिश्यूज आ रहे हैं? यू कैन सी दीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ टिश्यूज. इट हैज जाइलम टिश्यू, इट हैज फ्लोएम टिश्यूज, ठीक है ना? और हर यस प्रोटेक्टिव टिश्यूज हैं, फोटोसिंथेटिक टिश्यूज हैं, जो कि ये ऊपर ग्रीन कलर का दिखा रहे हैं आपको. ठीक है, ठीक है. दिस इज ग्रीन कलर इज ऑफ फोटोसिंथेटिक टिश्यूज. और प्रोटेक्टिव टिश्यूज वो है जो कि बिल्कुल लीफ के ऊपर की जो लेयर होती है, दैट इज प्रोटेक्टिव. ऊपर की भी और नीचे की भी, बोथ साइड्स हैज प्रोटेक्टिव टिश्यूज. ऑल दीज टिश्यूज व्हेन कंबाइंड टुगेदर दे मेक एन ऑर्गन. लीफ इज एन ऑर्गन ऑफ अ प्लांट. ठीक है, याद रखिएगा. तो अब इसको आप नेक्स्ट आयशा बेटा यू रीड द नेक्स्ट लाइंस, देन आई विल मार्क द आंसर. Other plant organs include. यहाँ से start करो आयशा. Ma'am, can I? Where is Aisha? She is not in the class. पता नहीं ma'am. Ma'am, we don't know. Can I? Students, I will mark your attendance at the end of the session. Okay. Okay. Ma'am, can I? Yes. Miss Cannon. Ma'am, अब आयशा आई है. जी आयशा. Read these lines. हरिया. From reader left, you read. The other plants, yes. Include organs include roots. Their job is to hold the plant in the ground. They also take in water and minerals from the soil. The tips of roots are sensitive to gravity. That is why they grow down the soil. Stem. रूट का फंक्शन हमने कल भी किया था कि रूट जो है वो प्लांट को होल्ड करती है स्ट्रिक्टली सॉइल के अंदर. सेकेंडली रूट अब्सॉर्ब्स वाटर एंड डिफरेंट सॉल्ट्स एंड मिनरल्स फ्रॉम द सॉइल फॉर इट्स न्यूट्रिशन. ठीक है, न्यूट्रिशन प्लांट की न्यूट्रिशन के लिए ये चीजें मुख्तलिफ मिनरल्स अब्सॉर्ब करती हैं. नेक्स्ट रूट जो है आर सेंसिटिव टू द ग्रेविटी. व्हाट डज इट मीन, इसका क्या मतलब होगा? रिदा कैन यू टेल, रूट्स आर सेंसिटिव टू ग्रेविटी. Roots are sensitive to gravity. Can you tell this meaning of this line? Anyone else? Anyone else? समझ नहीं आई. Ma'am, can I? जी हॉला. Ma'am, मतलब जब कहते हैं हम जब रूट को खींचने लगते हैं वो सेंसिटिव होती है, इससे उसको पता चल जाता है और वो ग्रेविटी मतलब कि ग्रेविटी इसको नीचे रखती है. गर्ल्स, हाँ जी बिल्कुल, तकरीबन आपका आंसर ठीक है. गर्ल्स, आपको पता है ग्रेविटी क्या होती है? व्हाट इज ग्रेविटी? मैम यस, ग्रेविटी इज अ पुलिंग फोर्स. ग्रेविटी इज अ पुलिंग फोर्स ऑफ अर्थ. अर्थ हर चीज को अपनी तरफ खींचती है नीचे की तरफ. ठीक है, तो रूट्स की डायरेक्शन क्या होती है प्लांट्स में ग्रो करने की, बता सकते हैं आप? मींस डायरेक्शन में ग्रो करती है downward. Downward, very good. It means they grow towards the gravity. Gravity ki taraf grow karti hai. They are very sensitive to
ग्रेविटी इसका ये मतलब है कि रूट्स डाउनवर्ड ग्रो करती हैं ड्यू टू द पुलिंग फोर्स ऑफ अर्थ क्लियर ओके स्टेम कौन रीड करेगा समवन यू रीड द स्टेम The stem keeps the plant upright and holds the leaf and holds the leaves so they can't get sunlight and exchange gases with the air surrounding with the surrounding air. Flower appear at the end of the stem so insects can get easily can get to them easily. Insects can get to them easily. Stem ka function kya hai ki ye plant ko bilkul upright condition mein rakhti hai. Seedha khada rakhte hai so that different gases can interact with the plant. ठीक है ना और कार्बन डाइऑक्साइड गैस ये ले सकते हैं और उसकी हेल्प से फोटोसिंथेसिस को इजी बना देते हैं सेकेंडली इंसेक्ट्स भी जो है वो फिर इजीली स्टेम के ऊपर आकर बैठ जाते हैं ताकि पॉलिनेशन हो सके तो दिस इज द फंक्शन ऑफ स्टेम स्टेम इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गन ऑफ अ प्लांट ओके किरण यू रीड द लास्ट ऑर्गन किरण यू रीड द लास्ट ऑर्गन मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मिस कैन आई रीड किरण आपको ही कह रही है ओहो मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स दीज आर इन द फ्लावर्स फ्लावर्स आर यूजुअली ब्राइटली कलर्ड एंड सेंटेड टू अट्रैक्ट इंसेक्ट्स यस मेल एंड फीमेल ऑर्गन्स फ्लावर्स में होते हैं फ्लावर्स आर ब्राइटली कलर्ड एंड सेंटेड सेंटेड मींस परफ्यूम्ड उनमें खुशबू होती है बहुत ज्यादा ठीक है उनमें बहुत ज्यादा खुशबू होती है प्लांट्स के जो फ्लावर्स होते हैं सो दे आर नोन एज सेंटेड और इसीलिए जो इंसेक्ट्स हैं वो अट्रैक्ट करते हैं फ्लावर्स से और वहां से फिर जब वो बैठेंगे उनके ऊपर तो क्या चीज लेके वहां से निकल जाएंगे पोलन ग्रेन्स वेरी गुड पोलन ग्रेन्स अपने साथ अपने विंग्स के साथ अटैच कर लेते हैं स्टिक हो जाते हैं उनके साथ And when they sit on another flower, pollen grains are transferred to that flower. और इस तरीके से cross pollination easy हो जाती है और फिर next जो plant है ना वो grow कर सकता है ठीक है तो this is all about the answer of this question. What is an organ? Write the function of some important. So you will mark from this very start, girls, till end. Clear? Oh, insects तक ma'am. Yes, insects तक and you will give the headings separate. पहले तो आपने organism की heading देनी है. So sorry, सबसे पहले organ, you will highlight the organ, then you will highlight the organism, then you will give the headings of different organs of a plant. Root की अलग heading दें, stem की अलग दें, male and female reproductive organs की अलग. You got that? Okay, move on to the next question, girls. Miss, different tissues combine together to make an organ. वो नहीं लिखना है miss. बिल्कुल लिखना है सब लिखना है full fledged. Ma'am. तो miss ये भी लिखना होगा a leaf is a plant organs वाला. आपको जब organism तक कर लोगे ना तब अलग एक दो ये जो two lines है ना ये अलग से आएंगी. Leaf is a plant organ whose job is to make. बल्कि इस हाँ ये तो leaf के अंदर ही आ रहा है. तो leaf तो भी तो organ है ना ये भी तो आपने एक heading देनी. कितनी headings से बन रही हैं organs की बताइए जरा girls. Leaf is the first heading. सबसे पहले leaf है. Girls बन रही हैं. First of all leaf is an organ. Leaf is the first heading of organ. Then root. Then male and female reproductive organ. ऑर्गेनिज्म की तो देनी थी ऑर्गेनिज्म यस वो तो स्टार्टिंग है वो तो स्टार्ट में आप दोगे ना स्टार्ट में सबसे पहले ऑर्गेन की हेडिंग दोगे उसके बारे में डिटेल बताओगे जस्ट वन लाइन यस मिस लीफ लीफ के नीचे मिस लीफ के दो दो लाइन जिसके नीचे लिखा हुआ लीफ इज मेड अप फ्रॉम दीज टिश्यूज मिस टिश्यूज के नाम भी लिखने हैं क्या बिल्कुल यू हैव टू मैं बताने लगी हूं यू हैव टू ड्रॉ दिस डायग्राम एंड यू हैव टू लेबल इट एज वेल दिस वन जिस पे मेरा कर्सर है चेक इट ये तो बहुत ही लंबा है ओह नो लंबा है मैम अजीब सा है बट समझ भी नहीं आती क्या चीज ओके मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन गर्ल्स नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा नेक्स्ट तो आज करवाना आज के प्लानर में है
मैम एक क्वेश्चन काफी है ना मैम थ्री क्वेश्चन मैम टू क्वेश्चंस टू करेंगे ना मैम ये वाला छोटा दे फिर क्वेश्चन नंबर 4 नाउ वी विल डू क्वेश्चन नंबर 4 डिफाइन वास्कुलर टिश्यूज जस्ट टू क्वेश्चंस मैम कैन आई रीड ऑन फेमिनिन मस्कुलर जी जी फॉलो डिफाइन वास्कुलर टिश्यूज मैम मैं रीड करूं जी जी बेटा रीड कीजिए वास्कुलर टिश्यूज अब हम देखेंगे कभी आपने नाम सुना है पहले इस टर्म का वास्कुलर टिश्यूज नो मैम जाइलम एंड फ्लोएम का नाम तो सुना है बट यू हियर्ड अबाउट जाइलम एंड फ्लोएम जाइलम का सुना है फ्लोएम कभी सुना है मैम पांचवे पहले सुना है जाइलम एंड फ्लोएम का नाम तो सुना है ना अभी यस मैम पहले सुना है तो अगर मैं जाइलम और फ्लोएम को कलेक्टिवली बोलूं इकट्ठा बोलूं अगर मैं अलग अलग ना नाम लूं अगर मैं उनको इकट्ठा नाम लेना चाहूं तो मैं बोलूंगी वास्कुलर टिश्यूज क्लियर आई बात समझ जैसे आप सब क्लास ग्रेड 7 में हो ना तो आप सबके अलग अलग नाम हैं लेकिन अगर मैं आप सबके नाम ना लेना चाहूँ मैं जस्ट बोलूँ ग्रेड 7 गर्ल्स तो उसमें आप सब आ जाओगे उसी तरह से वैस्कुलर टिश्यूज अगर मैं बोलूंगी तो उसमें आपको पता चल जाना चाहिए देयर इज अ जाइलम टिश्यू प्लस फ्लोएम टिश्यू बोथ टिश्यूज आर इंक्लूडेड इन दिस वन सिंगल नेम ओके ओके मैम रूट्स एंड स्टेम्स आर प्लांट्स प्लांट ऑर्गन्स व्हिच कंटेन्स द ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑफ अ प्लांट दे हैव थिन ट्यूब्स इनसाइड देम व्हिच कैरी लिक्विड अप एंड डाउन फ्रॉम द प्लांट देयर आर टू टाइप ऑफ ट्यूब्स जाइलम एंड फ्लोएम कलेक्टिवली कॉल्ड वैस्कुलर टिश्यूज जाइलम ट्यूब कैरीज वाटर एंड मिनरल्स इन सॉल्यूशन फ्रॉम द सॉइल अप टू द पार्ट ऑफ द प्लांट अबव द ग्राउंड They have thickened strong walls which help the xylem support the plant. Xylem is a dead tissue. In plants such as trees, new xylem is made every year forming rings in the trunk. Xylem is wood. Phloem tube are made... Hola, just stop. हमारा जो आंसर है ना वो ऊपर से आपको मिल जाएगा ठीक है Okay, now I am... Okay, Where should be the answer? Can you tell me where should be the answer of vascular tissue? Ma'am, can I tell? Ma'am, roots se lekar vascular tissue tak. Vascular tissue tak. Yes, from roots, starting from the root till vascular tissues. Yes, ma'am. Roots and stems are. जी, roots and stems are plant organs which contain the ट्रांसपोर्ट सिस्टम बेसिकली वैस्कुलर टिश्यूज आर नोन एज ट्रांसपोर्ट सिस्टम वैसे तो ट्रांसपोर्ट का मतलब बिल्कुल जो फ्लोएम है वो फूड को ट्रांसपोर्ट करता है पूरे प्लांट में और जाइलम जो है वो पूरे प्लांट में वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है सो कलेक्टिवली दे आर नोन एज वैस्कुलर टिश्यूज ओके राइट इट डाउन गर्ल्स हरी आप पहले तो लिख लिए मिस सब सारे क्वेश्चंस मार्क करा दे मिस बाद में एंड पे लिखते रहेंगे हम जस्ट एक और आगे लेना है इसके राइट द यूज और जाइलम एंड फ्लोएम टिश्यूज बस एक और क्वेश्चन नंबर 5 करना है इसके साथ बता दूं इसको भी आंसर बताऊं उसका भी जी हजार यस मैम बता दें आंसर अब राइट द यूज ऑफ जाइलम एंड फ्लोएम अब आपको इसका यूज तो पता ही है जाइलम ट्रांसपोर्ट करता है वाटर को और फ्लोएम ट्रांसपोर्ट करता है फूड को एफ फॉर फूड और फ्लोएम में भी आप देखो एफ एफ की साउंड निकल रही है तो इससे आप याद रखोगे ठीक है मैं आंसर बताऊं मैम मुझे पता कहां हाँ इसका आंसर नेक्स्ट आगे से स्टार्ट हो रहा है यस इनसाइड द रूट से मैम ये वाटर से लेकर पहले जाइलम जो है हेडिंग जाइलम से स्टार्ट होएगा इसका आंसर जाइलम और मैम फ्लोएम के हेडिंग देखिए ये फ्लोएम का सारा पैराग्राफ फिर मैम बस इसके बाद शायद बस यही होना मैम अभी आप इसको इतना लिख लीजिए आई थिंक आज टू क्वेश्चंस ही हैं
क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फोर इज इंक्लूडेड इन टुडेज. आप आज का इतना ही होमवर्क आप प्लीज कर लीजिए. मिस क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं करना हमने. नो नहीं करना. रिदा आर यू राइटिंग योर आंसर मैम? यस यस मिस रीड कर दें. मिस क्वेश्चन मिस क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं लिखना है. नो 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 मिस वी विल डू क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फोर टुडे. हु इज आस्किंग फॉर रिपीटेशन फॉर द क्वेश्चन मैम? क्वेश्चन नंबर थ्री की फर्स्ट हेडिंग के बाद क्या लिखा था? क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे हिजाब. आर यू आस्किंग क्वेश्चन नंबर थ्री? व्हाट आर यू आस्किंग हिजाब? व्हाट आर यू आस्किंग मैम? जब हमने फर्स्ट हेडिंग दी उसके बाद आगे कहाँ से लेके कहाँ तक लिखते हैं? फर्स्ट हेडिंग में क्या लिखा आपने? व्हाट इज द फर्स्ट हेडिंग? ऑर्गन. ऑर्गन देन ऑर्गेनिज्म की हेडिंग. ऑर्गन में तो जस्ट सिंगल लाइन लिखी होगी आपने. कितना लिखा ऑर्गन में? मैंने तो बस हेडिंग ही लिखी पहले. डिफरेंट इश्यूज कंबाइन टू मेक एन. यस देन गिव द हेडिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म और उसमें आप यहाँ से लेके ना दोबारा से बोले लेती हूँ कलर. मैंने नहीं दी दोनों में. देनी चाहिए ना आपको. यही तो बात है हाउ टू राइट अ क्वेश्चन. ये प्रेजेंटेशन आपको आनी चाहिए ना. जहाँ जहाँ कोई चीज डिफरेंट आ जाती है यू मस्ट गिव द हेडिंग फॉर दैट. मैं तो ऑर्गन से लेके लिखना. मैं आपको हेडिंग दे दूंगी. बता रही हूँ हिजाब ऑर्गन के लिए आपने ऑर्गन तो ये जिस फर्स्ट लाइन थी ना ऑर्गन के लिए. देन यू गिव द हेडिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म. यहाँ से यहाँ तक ऑर्गन लिखे. देन ऑर्गेनिज्म की हेडिंग देके यहाँ से लेके यहाँ तक करेंगे आप. सॉरी यहाँ तक ऑन तक ऑन इट्स ऑन तक करेंगे. बस ऑर्गेनिज्म की भी सिंगल लाइन ही है. क्लियर हुआ है जा बेटा? ओके. रिदा वेयर आर यू? मैम आई एम हियर. ओके. Are you writing the answers? Ma'am, I'm writing the questions and I'm marking the answers. Okay, it's okay. You can mark and then you can write after this class. Okay, girls. Yes. I want to ask questions, so please complete your pending work after the class. Okay? Ma'am, leaf ki kya heading deni hai? Just leaf. Leaf. बोला क्वेश्चन नंबर 5 नहीं है. नो देयर इज नो क्वेश्चन नंबर 5. वी विल डू जस्ट क्वेश्चन नंबर 3 एंड 4 टुडे. यस स्टूडेंट्स आई वांट टू आस्क क्वेश्चंस नाउ बिकॉज़ देयर इज शॉर्ट टाइम लेफ्ट. सो प्लीज कंप्लीट योर पेंडिंग रेस्ट ऑफ द वर्क आफ्टर दिस क्लास. ओके ओके ओके. इसके डायग्राम भी बनानी है. यस यू विल ड्रॉ दिस डायग्राम एज वेल. ओके फॉर फर्स्ट क्वेश्चन मिस लीफ के आगे बना देनी है फिर ब्लैंक पेज के आगे ब्लैंक पेज पे बनानी है. ऑब्वियसली ब्लैंक पेज पे बनती है. ये कोई बात पूछने वाली है? यू मस्ट बी हैबिचुअल फॉर दिस. नहीं नहीं बेटा ऑल द डायग्राम्स शुड बी ड्रॉन ऑन इंटरलीफ पेज नॉट ऑन लाइनिंग पेज. क्लियर? Hola, what is this information given over here? Did you know? Read this information. These type of informations can be given in the could be given in the MCQs or in the true false. So you must read these informations as well. The word xylem comes from the Greek word xylem, which means wood. Phloem cells are alive. Xylem cells are red. Yes, this is very important information. The word xylem comes from the Greek word xylon, which means wood. Xylem का क्या मतलब होता है? Wood. ठीक है? मैम प्लीज एक दो क्वेश्चन नंबर फोर दोबारा बता दें. नेट प्रॉब्लम थी पता नहीं चला. नेट प्रॉब्लम थी या आप लिखने में बिजी थे?
नो मैम, नेट प्रॉब्लम थी. ओके, क्वेश्चन, डिफाइन वास्कुलर टिश्यूज एंड स्टार्टिंग फ्रॉम वेरी फर्स्ट लाइन यू विल राइट इट डाउन अप टिल कॉल्ड वास्कुलर टिश्यूज. आई हैव मार्क्ड ओवर हियर. चलेगी वो बड़ी हो गई है. नहीं, वो आ सकता है. नहीं, अभी है ना 10 मिनट. नेक्स्ट पे जाऊंगे. There is an important information given on the first page as well. Who will read this? Did you know me hai? Trees are longest living organisms on earth. This is very important information. Trees are the longest living organisms. Duniya mein lambe lambe organisms jo hain wo trees hi hain. इंसान भी आपको पता है हाइट वाइज छोटे हैं और एनिमल्स भी बहुत बड़े नहीं होते, मतलब ह्यूज होते हैं मतलब विड्थ वाइज, बट जो लेंथ अगर आप देखो तो लेंथ वाइज ट्रीज आर द लॉन्गेस्ट ऑर्गेनिजम्स. ओके स्टूडेंट्स, आशा सलीम, फर्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम यू. आर यू रेडी? यस. Asha, we have read about the organs of the plant. Can you name some organs of animals as well? Organs of fish? Animals mein bhi to organs hote hai na, hamari body mein bhi organs hain bahut sare. Ma'am, can I get... Just wait, beta. Let her answer. Let her think first and then answer. Ji, Asha? You have some organs in your body. आपकी body में कुछ organs मौजूद हैं कि नहीं? हैं. कौन से बताइए? देखिए ना, living organisms में plants भी आ सकते हैं और animals भी आ सकते हैं, human beings भी आ सकते हैं. तो आपने side by side हर चीज को cover करना है. यहाँ पे तो just plant organs की बात हो रही है ना. I am just asking for animals or human organs. Yes, Khola, you tell. Ma'am, क्या कहते हैं animals में वो भी उनके अंदर भी heart होता है. Yes, heart is an organ. Very good. Ma'am, उनके अंदर हमेशा lungs भी होते हैं. Yes, stomach is an organ. Lung is an organ, liver is an organ, even your tongue is an organ. आपको पता है आपकी जो ज़बान है, it is a separate organ. तो हम organs तो बहुत सारे होते हैं, बल्कि animal system तो बहुत ज़्यादा complex है as compared to plant. Plant system is little bit simple. Plants पे कम organs होते हैं, but in animals and in human beings there are lot of organs. Okay? Okay, Hijab. Now the next question is from you. What is an organism? What is an organism? An organism is something inanimate. Gigi. Hijab, are you? Hijab, come on. An organism is something that is available to serve to survive on its own. Hijab, are you an organ or not? आप एक organ organism हैं या नहीं हैं? मैम है. जी हिजाब. मैम है. बिल्कुल, यू आर ऑल्सो एन ऑर्गेनिज्म, क्योंकि आप इंडिपेंडेंटली सर्वाइव कर सकती हैं. मतलब आपका अपना पूरा एक सिस्टम है. आप यू कैन ईट, यू कैन रन, यू कैन स्टडी, यू कैन थिंक. आप इंडिपेंडेंटली अपने सारे काम खुद कर सकती हैं बिकॉज यू हैव प्रॉपर ऑर्गन्स इन योर बॉडी. ठीक हो गया?
Okay, next question I will ask from Rida. Hola. Hola se to ho gaya. Rida, can you tell some? Miss mujhse bhi nahi hua. Ji, puchti hu beta. Rida, can you tell some functions of a stem? Is stem is an organ or an organism? Organism. Oh my God, stem is an organism? No. No organ. Organ, very good. Organ. ठीक है ना, प्लांट के डिफरेंट ऑर्गन्स कंबाइन होकर ऑर्गेनिज्म बनाएंगे ना, तो स्टेम तो उसका एक छोटा सा पार्ट है. ओके, व्हाट इज इट्स फंक्शन? यस, व्हाट इज इट्स फंक्शन? कीप्स द प्लांट अपराइट. वेरी गुड, इट कीप्स द प्लांट अपराइट. और अपराइट रखने के लिए, अपराइट जब रखता है तो क्या फायदा होता है प्लांट को? प्लांट गेट प्रॉपर सनलाइट. Sunlight, plant get proper air, oxygen, carbon dioxide, ठीक है ना, different gases भी उसको easily मिल जाती हैं. Secondly, upright रखने का एक third benefit भी है, वो कौन सा है? Insects can get to them easily. Yes? क्योंकि जब plant upright होगा तो flowers भी upright होंगे, तो flowers upright होंगे, insects can get to them easily and cross pollination can be done easily. Clear? Yes. Okay, next is Kiran. Kiran, उसके बाद समन last रह जाएंगी. Yes, Kiran, you tell the functions of root. Hurry up. Miss functions. Miss. अब तो बार बार repeat हो रही है बेटा. Teams बार बार repeat हो रहे हैं. You must know. Miss beautiful tiny miss roots miss root miss the job of the root is miss the sabse beta soch ke batao hold the plant in the ground. Don't read from the book, aapko khud se socho na. Plant ko aap dekhte ho to root ka kya kaam hota hai plant mein, khud se aap apni observation based bhi to dekhe na. Itna har waqt idhar udhar plants dekhte ho to roots ka kya basic function hota hai, plant ko kya karta hai wo? Miss मैम, कैन आई टेल? मिस वो प्लांट्स को होल्ड होल्ड करता है, होल्ड करता है और मिस मिनरल. यस मैम, इट आल्सो मिस वो वाटर और मिनरल्स वाटर और मिनरल्स सोइल से लेता है. क्योंकि जब तक प्लांट को वाटर नहीं मिलेगा तो हाउ कैन इट बी अलाइव, स्टे अलाइव. तो जिंदा रहने के लिए पानी चाहिए और नीचे से मिनरल्स चाहिए, तो वो रूट जो है ना वो ये काम करेगा. क्लियर? ठीक हो गया मैम? नो आस्क फ्रॉम मी. जी होला, व्हाट आर वास्कुलर टिश्यूज? व्हाट मैम, वास्कुलर टिश्यू मैम, रूट्स एंड स्टेम्स आर प्लांट ऑर्गन्स विच कंटेन ट्रांसपेरेंट सिस्टम ऑफ अ प्लांट एंड व्हेन दे बोथ दे बोथ कलेक्टिवली कॉल्ड वास्कुलर टिश्यूज. व्हेन जाइलम एंड फाइलोयम कलेक्ट called vascular tissue. जी समन, yes समन, you also gave the same answer vascular tissues के लिए. Okay ma'am. Ma'am, roots and stems are plant organs. एंड मैम ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम कंटेन करते हैं प्लांट का, ठीक है? व्हाट डज इट मीन बाय ट्रांसपोर्ट सिस्टम? दो काइंड के ऑर्गन्स होते हैं. व्हाट डज इट मीन ट्रांसपोर्ट? यानी कि मिनरल्स और वाटर प्लांट पे और लीव्स पर तो पहुंचाते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं मिनरल्स और वाटर को, तो प्लांट फिर इससे सर्वाइव रहेगा, ये तो वरना नहीं रहेगा. और अगर इन दोनों को हम लोग मिनरल्स और प्लांट के जो टिश्यूज होते हैं कंबाइन करें तो उसको वास्कुलर टिश्यूज कहते हैं. गर्ल्स, कभी आपने ये सोचा है कि रूट्स जो है वो वाटर एब्जॉर्ब करती हैं, लेकिन इतने इतने जो लंबे ट्रीज हैं वहां तक पानी ऊपर तक चला जाता है उनके. कैसी बात है ये, है ना? Yes. अंदर अंदर कोई कोई मशीन तो नहीं लगी हुई ना, कोई मोटर तो नहीं चली हुई, कोई नीचे से पानी ऊपर चढ़ा रही है. तो जाइलम इज बेसिकली डू द जॉब टू टेक वाटर फ्रॉम द रूट्स टूवर्ड्स द अपर पोर्शन. तो ये कितना टफ जॉब है, उतनी हाइट तक पानी को लेके जाना, लेकिन
अल्लाह ताला ने जाइलम में ये एबिलिटी रखी हुई है जाइलम सेल्स में कि वो नीचे से पानी को ऊपर इतने इतने लॉन्ग ट्रीज में पहुंचा देती है, इतने लंबे ट्रीज होते हैं, टू हाइटेड ट्रीज होते हैं, उन तक पानी जा रहा होता है ऊपर, है ना? यस मैम। चले जी, आज का आपका वर्क इतना ही है। यू हैव टू राइट एंड लर्न दीस बोथ क्वेश्चंस। ओके गर्ल्स, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। टाइम अभी आई थिंक था एक दो मिनट या नहीं? मैम आई चेक, खत्म हो चुका है, 20 पे ओवर हो गया। ओके मीटिंग विल बी